सबकी बाइक्स में गाइस एक प्रॉब्लम आती है। बाइक्स एंड कार्स में भी छोटे छोटे से पंचर्स हो जाते हैं, और मेन प्रॉब्लम ये है कि वो पंचर्स दिखते भी नहीं है। हम मतलब बहुत ध्यान से देखें तो ही शायद दिखेंगे, बहुत छोटे छोटे माइनर से पंचर होते हैं। आज हम इस चीज़ का सॉल्यूशन निकालने वाले हैं। आज हम यूज़ करने वाले हैं अपने टायर में पंचर रिपेयर लूब फ्रॉम मोटिव। तो ये है वो मोटिव का टायर रिपेयर जो हम यूज़ करने वाले हैं। तो स्टेप 1, पहले आपको अपने टायर में से सारी हवा निकाल देनी। नाउ स्टेप 2 गाइस, आपको क्या करना है, अपना जो टायर है, जो नॉब है, ये टॉप पे होना चाहिए नोज़ल, और अब हम इसे फिल करेंगे। सेम गोज़ फॉर द फ्रंट टायर। टायर में लिक्विड फिल करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा बाइक को चला के आ जाओ, ताकि वो जितना भी लुब्रिकेंट है वो सारा टायर में स्प्रेड हो जाए अच्छे से। ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू चेक योर टायर प्रेशर। सो आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए यूज़फुल होगी। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।